हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल डिजिटल मेरी लाइफ। मैं हूं एसके मासूद और आज बताने वाला हूं विस्कोडाइन सिरप के बारे में, जो कि खांसी के लिए यूज किया जाती है और किन किन कंडीशनों में इस सिरप को यूज किया जाता है आगे बताने वाला हूं। आप इस वीडियो को पूरा देखना, पूरा देखोगे तो तब भी फुल ऑफ इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और आप इस चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना। विस्कोडाइन सिरप को यूज कैसे करें, इसका साइड इफेक्ट, बेनिफिट क्या है, इसके इंग्रेडिएंट्स, एमआरपी पूरा बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। विस्कोडाइन सिरप रेड्डी कंपनी ने मैन्युफैक्चर करती है, 100 ml में आता है। इसका जो एमआरपी है 130 और इसका जो इंग्रेडिएंट्स है एमरोक्सल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, गुआफेंसिन 15 mg, टार्बोटुलिन सल्फेट 1.25 mg और मेंथॉल 2.2 mg। तो किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगी या आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकती हो। तो किन किन कंडीशनों में डॉक्टर द्वारा इस सिरप को प्रिस्क्राइब किया जाता है जानते हैं। मेनली इसको काशी के लिए यूज किया जाता है। बहुत ज्यादा काशी होने की वजह से गले में दर्द होती है, गले चीर जाती है, उस कंडीशनों में इस सिरप को यूज किया जाता है। नॉर्मल फीवर की वजह से बहुत ज्यादा काशी होने लगती है, सीने में कफ जम जाती है, उसके वजह से काशी होने लगती है, काशी के वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है, उस कंडीशनों में इस सिरप को यूज किया जाता है। बहुत ही बेहतरीन सिरप है। इसमें जो टार्बोटोलिन है वो जिस कंडीशन में सांस लेने में दिक्कत होती है वो उस कंडीशन में इस कंपोजिशन बहुत ही बेहतर काम होती है। तो इन सिरप को यूज करते ही आपका काशी 10 या 15 मिनट के अंदर ही बंद हो जाएगा। तो इस सिरप बहुत ही बढ़िया सिरप है काशी के लिए। तो आपका धूल या मिट्टी के लगने की वजह से एलर्जी का जो छींक होती है या बहुत ज्यादा काशी होने लगती है, उसमें भी इस सिरप को यूज किया जाता है। या आपका बहुत ज्यादा जुकाम होने लगती है या नाकों से या आंखों से पानी बहने लगती है, बहुत ज्यादा छींक होती है, काशी होती है, उसमें भी इस सिरप को यूज किया। इस सिरप में और एक खासियत है, एक शुगर फ्री सिरप है, डायबिटीज पेशेंट भी इस सिरप को यूज कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन सिरप है, मैंने भी इस सिरप को यूज करता हूँ। बहुत ही बेहतर सिरप है और ट्रस्ट मी, आप भी इस सिरप को यूज कर सकते हो। बट इस सिरप का टेस्ट उतना अच्छा नहीं है, बट वर्किंग बहुत ही बेहतर है। तो किसी किसी पेशेंट में बहुत ज्यादा सूखी काशी होती है, मतलब ड्राई काउज होती है, उसमें भी इस सिरप को यूज कर सकते हैं। या आपका सीने में कफ जम जाने की वजह से काशी होती है, उसमें भी इस सिरप को यूज कर सकते हैं। सीने में जो कफ जम जाती है उस कंडीशन में इस सिरप को यूज कर सकते हैं। यूज करने से आपका जो कफ है वो बाहर निकलने में हेल्प करती है। बहुत ही बेहतरीन सिरप है, आप इस सिरप को यूज कर सकते हैं। तो आप जानते हैं इस सिरप को यूज कैसे करें। यूज करने से पहले अपने डॉक्टर के सलाह जरूर एक बार लेना है, उसके बाद ही इस सिरप को यूज करना है। तो नॉर्मली पेशेंट को, एडल्ट लोगों को दिन में 3 बार देती है, 10 ml करके दिन में 3 बार खाना खाने के बाद, या 4 बार भी दे सकती है डॉक्टर ने। और चाइल्ड को 6 से 7 साल बच्चे को 2.5 ml करके 3 बार या 4 बार भी दे सकती है डॉक्टर। तो आप जानते हैं इस सिरप को यूज करने से क्या साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। तो साइड इफेक्ट ज्यादातर कुछ दिखाई नहीं देती है। जो नॉर्मली और रियर साइड इफेक्ट देखने को मिलता है, वोमिटिंग, नोसिया, डायरिया, पेट में दर्द, रैशेस, सॉइलिंग या ईचिंग, कुछ भी देखने को मिले तो आप तुरंत डॉक्टर से सलाह लीजिए। तब तक के लिए सिरप को यूज करना बंद रखिए। ये रहा विस्कोडाइन सिरप की फुल ऑफ इन्फॉर्मेशन। आई होप ये वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना, और इसके बारे में कोई भी डाउट और सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स पे पूछ सकती हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर दिस वीडियो वॉचिंग डिजिटल मेरी लाइफ।